Subscribe to my channel Jannat Beauty Tips and it's subscribe to me. Also press the bell icon for updated my new. Hello, assalamu alaikum. Welcome to my channel जन्नत ब्यूटी टिप्स। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी कि हम जो है वो क्रिम्पर से अपने बालों को क्रिम्प कैसे कर सकते हैं। तो इस तरह से जो है वो आपको क्रिम्पर से एक बारीक सा सेक्शन लेना है और उसको जो है वो आपने क्रिम्प करना है। ये अभी मैं आपको करके दिखाती हूँ। इस तरह से जो है वो आपको क्रिम्पर पकड़ना है और होल्ड करना है और इसको जो है ऐसे उठा कर जो है वो होल्ड करते जाना है और आपकी बहुत ही अच्छे से जो है वो बाल क्रिम्प हो जाएंगे। सो फ्रेंड्स, इस तरह से आप देख सकते हैं हमको बिल्कुल बारीक सा सेक्शन लेकर जो है वो बहुत ही अच्छे से और नीट तरीके से जो है वो क्रिम्प करना है बालों को। एंड काफ़ी ज़्यादा लोगों को नहीं पता कि क्रिम्प जो है वो कैसे किया जाता है बालों को। सो आई होप कि उनके लिए ये जो वीडियो है वो काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। एंड क्रिम्पर से जो है वो बालों में काफ़ी जो है वो वॉल्यूम सा आ जाता है। तो अभी मैं आपको इसी तरीके से सारे सेक्शन वाइज जो है वो आपको क्रिम्प करके दिखाऊंगी। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go.
लगी तो मेक श्योर लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। गुड बाय, अल्लाह हाफिज़।